কল্যাণ কামিল, কল্যাণময়ী এয়াৰপোৰ্টত ইয়াতে আহি খুবেই ভাল লাগিছে। আপোনালোকে ইমানখিনি সন্মান দিছে, খুব হেপি হৈছোঁ মই। আৰু ফাৰ্ষ্ট টাইম বুলি নহয়, ইয়াতে আচলতে মই প্ৰথমতো আহিছোঁ, এই ছেকেণ্ড টাইম হয়। অকণমান মই আচলতে ভাঙা ফুটা হিন্দীতে ক'ম বুলি ভাবিছোঁ, যিহেতু বাহিৰৰ বেছি মানে আছে, আমাৰ অসমীয়াখিনিতো আমি জানোৱেই ভাঙা ফুটা হিন্দী খুবেই ভাল লাগে কৈ। সবচে পেহলে মে এয়াৰপোৰ্ট অথৰিটিক জিতনা ভি হমছে বড়া হে সবকো মে সন্মানিত করতি হুঁ, আর উন লোকো মে প্রণাম আর নমস্তে করতি হুঁ, আর জো মেরে সে ছোটা হে সবকো মে প্যার। ইহাঁ আপকে মুঝে বহুত হি আচ্ছা লগা, ক্যোঁকি মে পেহলে ভি আই থি, লেকিন সবকে সামনে মে এসে বেঠা থা, লেকিন ইসমে নেহি আয়ে থে, লেকিন মে প্রাইজ লেনে কে লিয়ে আয়ে থে, ফির ভি বহুত হ্যাপি থা, আজ বহুত জ্যাদা হ্যাপি হুঁ। আর মেরা তো সবসে পেহলা এম থা, মে বচপন সে মে গেম খেলে থে, 93 সে মে শুরু কিয়া বচপন সে, তব সে মে জব পেহলি বার গেম শুরু কিয়া, তব মে স্কুল মে থা, আর মেরে কো ছোটা মতলব প্যান্ট জো পেহনা থা, ও বহুত শরম আতা থা মুঝে পেহনে কে লিয়ে, আর আগর কোই পেহনতা থা তব ভি মে মতলব উসকো দেখতা নেহি গা, বহুত হি মতলব এইসা থা মে জব। মেরে কো সারনে বোলা কি তু আগে আগর এইসা তু আচ্ছা খেল সকতি হো, আচ্ছা খেল রহি হো, আগর তু এসে শরমাওগে তো লাইফ মে কুছ নেহি কর পাওগে, তো মেরে কো বহুত জ্যাদা সমঝায়া। তো উসকে বাদ মে ফার্স্ট টাইম মে হাফ প্যান্ট পেহন কে যাব স্কুল মে গেম খেলা, তো মুঝে বহুত জ্যাদা ইয়ে হুয়া, ফার্স্ট মে স্কুল মে ফার্স্ট আ গই, তব সে মুঝে পতা নেহি কিয়া হুয়া হাফ প্যান্ট পিন্ধনা হি মেনে মতলব শুরু কর দিয়া, আর এসে থোড়া থোড়া করকে মে আগে বড় গই। উসকে বাদ মেরে শাদি হো গই, শাদি কে বাদ মে 20 সাল পুরা ড্রপ হো গই মেরা মতলব গেম। উসকে বাদ জব মেরা বেটা হুয়া, তব সে আর মেনে শুরু কর দিয়া, তব মেরা বেটা থা মতলব 8 या 9 महीना, তো মেরা মন মে কিয়া থা কি এক মানে পেপার দেখা, উসমে দেখা হ্যায় কি গেম সাইকেলিং গেম হ্যায় ওমেন আর মতলব সবকা, তো মানে দেখতে হি মেরা কো মানে বোলা কি হাজবেন্ড সে যে মুঝে ইয়ে গেম খেলনা হ্যায় কিসি ভি তরহ, তো মে একদম বড়ি হাত কা গাঁও মে হুঁ, বহুত আন্ডার জো উহা হামেশা ঘুমঘট মতলব ইহাঁ তক রেহতা হ্যায়, মতলব কই ইসমে ইয়ে রই হে জো বড়া লোক হে উন লোক কে সামনে ভি মতলব ঘুমঘট কে আর মেখলা সদর পেন কে উসকে সামনে আনা পড়তা হে, তো মেনে বোলা কি মে জেসে ভি হুঁ মে মতলব এক মেরে কো সাইকেল জোগাড় করকে দো আর মে প্রাইস লেকে আউঙ্গি, তো রাত 9 বাজে মে বিজয়নগর যাকে সাইকেল লেকে আকে মে নেক্সট ডে মেনে ও ট্রেক সুট দুসরে জায়গা সে মেনে মাং কে লেকে আই হুঁ। উসকে বাদ মেনে দো এক হি বার মতলব সাইকেল মে দো প্রাইস মেনে মিল গিয়া হে, তব সে মুঝে আর জ্যাদা ইয়ে হো গিয়া, মে কর সকতি হুঁ জিতনা ভি গালি দেনা হে গাঁও লোক ইয়া ঘর কা লোক বহুত জ্যাদা মুঝে গালি দিয়া, লেকিন ফির ভি মেনে কুছ নেহি বোলা, ইস কান সে ইয়ে করকে ইস কান সে শুরু মতলব নিকাল দিয়া। উসকে বাদ মে উহা সে বড়ি হাত আগে মেনে ঘর শিফট কর লিয়া, তো উহা আগে ভি মেনে ধীরে ধীরে প্র্যাকটিস শুরু কর দিয়া, তো জেসে হি মানে প্র্যাকটিস শুরু কিয়া তো তব মানে তো বহুত জ্যাদা ইয়ে হো গিয়া কি হ্যাঁ মে কর সকতি হুঁ, তো দিমাগ মে মেরে কো এ যা হো গিয়া কি মেরা মা নেখরে জানে কে লিয়ে মেরা বচপন সে মন হে, আর মানে পড়া ভি থা মাও নেভারেজ কে বারে মে, জেসে কি মে ক্লাস 6 মে পড়া থা মাও নেভারেজ কে বারে মে কি হ্যাঁ ইন্ডিয়া কা সবসে জ্যাদা মতলব হাই এটা হে মানে মাও নেভারেজ, তো তবি সে মানে মতলব ইয়ে কিয়া থা কি মে মাও নেভারেজ জানা হে, জেসে ভি হোগে মুঝে নেহি পতা থা কি উহাঁ জানে কি যে 30 লাখ রুপিয়া চাহিয়ে, মুঝে কুছ নেহি পতা, হাম লগে 30 লাখ কে 30 রুপিয়া ভি নেহি হে হামারে পাস, তব লেকিন ফির ভি মানে দিমাগ মে ইয়ে কর লিয়া হে মুঝে জানা হে তো জানা হে, উসকে লিয়ে মে সিফ দিন রাত প্র্যাকটিস দিন রাত প্র্যাকটিস, লেকিন জ্যাদা মেনে ঘর মে ভি খানে ভি নেকে কুছ ভি নেহি মাঙ্গা থা, বহুত সারা লোগোনে তো মেরে কো পাগল ভি বোলা থা, মে মতলব দিমাগ কিয়া হুগে মুঝে নেহি পতা, রাত 2 বাজে মে নিকাল লি থি মতলব রানিং করতি হুঁ, আর
जैसे ही सुबह हो जाता है मेरा सारा कंप्लीट हो जाता है रनिंग प्रैक्टिस सब कुछ, क्योंकि सुबह होने से मुझे बहुत सारा लोगों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि गांव का लोग बहुत ज़्यादा बोलता है कि ये मतलब पागल है, रात को मतलब जो भी दिखता है तो बोलता है कि हाफ पैंट पहन के मतलब औरत लोग का अच्छा नहीं लगता, किसको दिखाने के लिए जाता है। आप सबको पता है कि मतलब अगर लड़की लोग कोई रास्ते से अगर कुछ भी करते ना बोलता है किसी को दिखाने के लिए बॉडी, मतलब किसको दिखाना है बॉडी, ऐसा मतलब टाइम पास के लिए दौड़ता है। ऐसा बहुत ज़्यादा मेरे साथ हुआ है बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी मैंने हार नहीं माने। मेरे दिमाग में एक ही था कि मुझे जाना है तो जाना है, जो जो करना है करें, क्या करूँ। उसके बाद मैं बहुत सारा लोगों के पास गए, मतलब पैसों के लिए कोई मेरे को कोई सपोर्ट नहीं मिला, फिर भी मैंने हार नहीं माना, फिर भी हार नहीं माना। तो जैसे ही कोविड शुरू हुआ तो मेरे को दिमाग में आया कि अगर कोविड तो शुरू हुआ तो मैं क्या करूँ, प्रैक्टिस से बाहर भी नहीं जा सकती। तो मैंने 3 महीना पहले मैंने मेरा लड़का और मैंने मतलब ये किया, अभी क्या करा जाए, बाहर भी नहीं जा सकती, घर में भी तो बीमार पड़ जाऊँगे, खाने पीने के पूरा जबरदस्त खा रही हूँ बना बना के यूट्यूब में देख देख के। तो हम लोगों ने क्या किया, लड़का और मैंने डिसाइड कर दिया कि हम लोग जून महीने में जाऊँगी, जून का 9 तारीख को जाऊँगी कि आसाम टू लद्दाख। लेकिन उससे पहले मैंने यूट्यूब में देखा और पूरा गूगल में सर्च किया पहले कौन गया है, लेकिन तब मैंने देखा तो अभी तक कोई लड़की नहीं गए थे, लड़का तो बहुत सारा गए थे, लेकिन मुझे हमेशा एक दिमाग में था कि मेरे को एक्स्ट्रा करना है जो कोई नहीं करता, हमेशा मुझे एक्स्ट्रा करना था। तो मैंने इसके लिए मैंने वो डेट कैंसिल हो गया, मेरा बहुत ज़्यादा कोविड चल रहा था तब मेरा ये कैंसिल हो गया। मैंने नेक्स्ट अगस्त 13 तारीख को मैंने डिसाइड कर लिया कि 20 तारीख को मुझे जाना ही जाना है, जो भी जितना भी जो हो सके, मतलब जितना भी कोविड आए कुछ भी आए रुकना नहीं है। तो जैसे ही पता नहीं चला कि मतलब सब लोगों को आसाम का लोगों को पता चल गया कि मैं 13 तारीख को आसाम टू लद्दाख पैदल जा रही हूँ, लेकिन जैसे ही मैं जाने के लिए तैयार हूँ हर कोई मेरे को मतलब पूछने के लिए बा ऐसा धक्का देने के लिए जाओ ये बात बोलने के लिए कभी नहीं आया मेरे घर में, हमेशा मेरे को पीछे खींचने के लिए आया है, बोलने लगा कि तू लड़की हो कैसे जाओगे, अकेले हो कोई मतलब तेरा आगे पीछे नहीं है, और आसाम तो पार करोगे लेकिन यूपी बिहार मतलब बहुत ज़्यादा खतरनाक जगह है, कुछ नहीं कर पाओगे। तो मैंने बोला अगर मरना है तो मरना है, जिंदा रहना है तो जिंदा रहना है, जो भी करना है करो आप लोगों का मर्जी। मैं नाम नहीं बोलूँगी, बहुत सारे लोगों ने आया था मतलब तो उन लोगों ने बोला कि अगर तुम मर भी जाओगे तो हमारा जो आसाम का डिपार्टमेंट है ना आपको मतलब कोई हेल्प नहीं करेगा, तो आपका मतलब बॉडी भी लेके नहीं आएगा। तो मैंने तब बोला कि कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को लिख के दूंगी, मैं जहाँ बोलूँगी वही मेरे को फेंक के आ जाना, मैं आसाम का हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरे को ये करो। तब मैंने ऐसा बहुत सारा ये हुआ, तब मैंने लिख के देने वाली थी, बहुत सारा लोगों ने बोला कि लिख के मत दो ये लोग क्या करेगा कोई पता नहीं, तब मैंने उन लोगों का बात नहीं माना। तो मैंने 13 अगस्त को पूरा साल करा, तो जैसे ही चला मैं उस दिन मैंने डिसाइड कर लेती हूँ कि हमेशा अगर कोई कुछ ना कुछ भी करे ना पहले ये करना है क्या करना है, मतलब कल क्या करूँगी, आज से ही मैं प्लानिंग करती हूँ कि मैं कल क्या करूँगी, मैं आज के बारे में नहीं सोचती हमेशा। तो आज अगर मैं 50 किलोमीटर करूँगी तो आज से कल ज़्यादा करूँगी 60 करूँगी। तो ऐसा कर करके मैं 9 स्टेप पार किया, तो सबसे ज़्यादा तो मुझे बिहार और यूपी हरियाणा पंजाब दिल्ली मतलब ऐसा करके 9 स्टेप पार किया, हर स्टेप में मुझे वेलकम किया। लेकिन सबसे ज़्यादा दुख की बात है मैं आसाम का हूँ, आसाम का बेटी हूँ सबसे हूँ, लेकिन मेरे को आसाम में ही मुझे चेक किया, मेरा गाड़ी बाइक सब कुछ चेक किया कि उसके बैग में क्या है। तब मैंने बोला उन लोगों को अगर चेक करोगे मैं पूरा ऑर्डर देती हूँ चेक करो, लेकिन जैसा है ऐसे ही पूरा बांध के भी देना है आप लोगों को, अगर नहीं बांधोगे तो कुछ तो गड़बड़ होगा ऐसे बोला। तो मैंने जैसे ही ऐसा बोला तो उन लोगों ने मेरा बैग नहीं खोला, तो ऐसे ही उस दिन से मैंने चल पड़ी भगवान मतलब
सब साथ में है, तो मेरे को एक्सीडेंट नहीं हुआ, मेरे को मेरे मोटर एक्सीडेंट भी कराया, कौन कराया वो नहीं पता, मुझे रास्ते में बहुत कुछ हुआ मेरे साथ, फिर भी मैंने हार नहीं माना, इतना सा मतलब लेके डंडा लेके मैंने उस दिन भी जिस दिन मेरा एक्सीडेंट हुआ मैंने पैर में बांध लिया, बांध के मैंने 30 किलोमीटर, क्योंकि उस दिन मेरा टारगेट था कि मैं 50 किलोमीटर जाऊंगी, ऑलरेडी मैं 22 किलोमीटर पार किया था और था मेरे को 30 किलोमीटर, ऐसे ही मैंने जाके बिहार तक पहुंच गई। बिहार तो उन लोगों ने एक जो एक संस्था था ना, तो उसमें मेरे को वहाँ रुकाया 3 दिन, डॉक्टर वगैरह बहुत हेल्प किया, मैंने सपोर्ट किया, तो क्या बोलूँ जो मतलब पूरा इंडिया मेरे को सपोर्ट किया। उसके बाद मैंने जैसे ही मैंने खारदुंगला पहुँचना मतलब पहुँच गई थी सबसे मतलब टॉप, उसमें भी मेरे को बहुत ज़्यादा ये दिक्कत आ गई थी, क्योंकि मेरे पास इतना पैसा नहीं था, जिस दिन मैं गए थे सिर्फ 20,000 पैसा लेके गए थे हाथ में, कोई मतलब एक भी पैसा नहीं था, और मेरे साथ 2 बेटा था, मेरा बेटा और उसका फ्रेंड था, लेकिन फिर भी मैंने हार नहीं मानी। पता नहीं भगवान मतलब ऊपर से बोलता है ना, भगवान का आशीर्वाद होता है तो कोई कुछ कर नहीं कर सकता, कि वो आगे बढ़ता ही रहता है, तो ऐसा कर करके मैं लास्ट था मेरा जिस दिन मैं खारदुंगला पहुंचने वाली थी ना, तो उस दिन किसी भी तरह मैं लास्ट में सोचा था कि मैं नहीं बसूंगी, क्योंकि मेरा टारगेट था कि मैं ऑक्सीजन नहीं लेना है, और मेरे पास ऑक्सीजन दे के भेजा है नीचे से ले से, तो उसमें जैसे ही मेरे को साउथ पोल मिला है, आर्मी का जो मेन है वहाँ 3 बार मतलब चेक करता है कोई भी हो, तो सारा वहाँ बंद कर दिया है जाने के लिए सबको, तो हर कोई गया था तो वहाँ से रिटर्न वापस आ गया। तो जैसे ही मेरे को चेक किया मैं पहुँची, तो मेरे पास पोस्टर लगा था, तो उन लोगों ने मेरे को 1 बार नहीं 2 बार नहीं 3 बार मैंने मुझे चेक किया कि उसको मतलब मेरे को आगे नहीं भेजने के लिए, लेकिन फिर भी मेरे को ऑक्सीजन दिया था ज़बरदस्ती उन लोगों ने कि उसका हेल्प का किया है। लाइफ में मैं कभी ऑक्सीजन नहीं लिया, तो उन लोगों ने बार बार पूछा कि कैसा लग रहा है, मैं ऑक्सीजन दिया लेकिन मुझे कुछ नहीं पता कैसा है ऑक्सीजन, उस दिन ही मुझे पता चला ये ऑक्सीजन है, फिर भी नहीं पता, तब उन लोगों ने बोला कि अंजलि दास मतलब आगे जा सकते हैं, पूरा हेल्थ मतलब फिट है, तब मैंने आगे बढ़ा। और उस दिन बोलता है ना जैसे कि महाभारत का जो 5 पांडव जैसे सर पहुँचने थे, तो कुत्ता गया था ना तो उसी समय मेरे साथ 3 कुत्ता मेरे को मिला है, तो मुझे नहीं पता था कि बर्फ़ में जो कुत्ता मिलता है ना वो लोग इंसान भी खा जाता है, मुझे एकदम नहीं पता है। जो आर्मी लोगों ने मेरे को बिस्किट वगैरह दिया था उन लोग तो मेरे पास पीछे पीछे जा रहे, इतना बड़ा बड़ा था कुत्ता, तो डर तो लगा है, लेकिन फिर भी मेरे पास जितना खाने के लिए सामान था मैं कुछ भी नहीं खाया उस दिन, सिर्फ ब्रेड बोल एक था और एक बनाना था, तो वो भी बर्फ़ हो गई खा नहीं पाया मैं, तो उस सारा मैंने उस कुत्ते को दे दिया। तो कहाँ से वो कुत्ता मुझे नहीं पता, जैसे ही मैं एक ही बात बोला कि मैंने भगवान मुझे किसी भी तरह ये कर दो, मतलब मेरे जो मिशन है उसको मुझे कंप्लीट करना है खारदुंगला तक, तो सिर्फ 1 किलोमीटर था, ज़्यादा भी नहीं था, लेकिन मैं नहीं जा पा रही थी, पता नहीं मैं मतलब एकदम पूरा ये हो गई थी कि मैं नहीं जा पा रही थी, लेकिन पता नहीं अचानक से मैंने क्या होता जैसे कि कोई मेरे को ठक्का देता है, ठक्का ऐसे मतलब ऐसा होता है ना, मैं 2 कदम और आगे जाती हूँ, ऐसा है मेरे साथ ऐसा हुआ है। तो ऐसा कर करके मैं खारदुंगला जैसे ही पहुँची तो पूरा आर्मी लोग आया आके मेरे को मतलब पहले तो हाथ पैर देखा उन लोगों ने, उन लोगों के कैंप तक लेके गया मेरे को, गर्म पानी बहुत सारा ये करके मेरे को सीख मतलब हेल्प का चेकअप किया। तो मैंने बोला अभी छोड़ो ये सब सर, पहले मुझे मतलब तिरंगा मतलब यहाँ दिखाना है, असम का गामोसा दिखाना है, क्योंकि बहुत सारा लोग बोल रहे थे कि मैं नहीं कर पाऊँगी, तो अगर ये मैं नहीं कर पाऊँ नहीं करना है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल आ जाएगा, सब लोग बोलेगा कि ये मतलब कहीं जाके बर्फ़ में ये करके दे के आया। तो मैंने उन लोगों की बात नहीं मानी, तो मैंने बोला कि पहले मुझे तिरंगा और गामोसा मुझे दिखाना है और
और उसमें एक छोटा सा मतलब उन लोगों को रिक्वेस्ट किया, रिक्वेस्ट किया सर पहले मेरे को एक फ़ोटो खींचो और एक छोटा सा वीडियो करना है। लेकिन वहाँ जाके मैं सब कुछ भूल गई, मैं तिरंगा का नाम भी भूल गई, तो ये गामोसा उसका भी नाम मैं भूल गई। सिर्फ उन लोगों ने बोला था कि आप थोड़ा सा मैं वीडियो करती हूँ, तो बोलिए कुछ बोलना है, तो मैंने सिर्फ ये करने लगा, मैं मतलब भूल गई, मतलब इतना ये हो गई थी। और अंगुली मेरा तीन अंगुली का पूरा काम नहीं कर रहा था, हाँ, क्योंकि फोटो खींचने के चक्कर में ये ही मेरा एकदम नॉर्मल मोबाइल है, इसी में मैंने सब कुछ किया है। आसाम टू लद्दाख तक पूरा वीडियो यूट्यूब सब कुछ बनाया है इसी में। तो जैसे इसको अंगूठी लगाता है ना, इसीलिए मैंने हाथ मोजा खोल दिया था और उसी चक्कर में मेरा तीन अंगुली काम नहीं कर रही थी। हाँ, तो उन लोगों ने बोला मैडम जी आप ना वीडियो और फोटो के चक्कर में तो मर जाओगे, अंगुली भी काटना पड़ेगा। मैंने कोई बात नहीं, काटना है तो काटना है, कुछ भी करो, क्योंकि हमें मरने के लिए, अगर मर भी जाऊंगी फिर भी मेरा नाम रहेगा। तो ऐसा करके मेरा बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करा, उसके बाद मैंने कंप्लीट किया है आसाम टू लद्दाख, पूरा तीन महीने में पूरा कंप्लीट कर दिया। तो उसके बाद मैंने 29 अक्टूबर को मैंने ख़त्म किया, और आके मैंने नेक्स्ट और सोचा है कि कुछ और एक्स्ट्रा करना है। मतलब बोलता है ना लोग, किसी किसी का खाने का भूख होता है, किसी का कुछ और भूख होता है, लेकिन पता नहीं मेरे को मतलब एक्स्ट्रा एक भूख होता है कि मतलब जो नहीं करता वो करने के लिए मुझे भूख होता है। तो मैंने और यूट्यूब और गूगल में देखा क्या करना है, तो देखा मैंने दो लड़का ने 100 किलोमीटर किया है, तो मैंने बेटे को बोला ये मैं क्या कर सकती हूँ ये कर सकती हूँ, तो उसने बोला क्यों नहीं कर सकते, तो इजी है, तो ठीक है अगर तू 26 घंटे में अगर ये भी कंप्लीट करोगे तो तब भी नाम आ जाएगा, तो ठीक है ट्राई कर लेती हूँ। तो उसके बाद ये भी मैंने किया कि 9 अप्रैल को 9:30 बजे मैं घर से मतलब बढ़िया मिनी स्टेडियम से मैंने शुरू किया, लेकिन पता नहीं कहाँ से एनर्जी आ गई मुझे, 18 आवर्स 25 मिनट और 9 सेकंड में मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया 100 किलोमीटर पूरा वॉकिंग। और तब मैंने देखा, आते ही मैंने पूरा गूगल का ये खोल दिया किस किस का रिकॉर्ड तो रहा हूँ। हाँ, मतलब मैं देखती हूँ हमेशा, कुछ भी पढ़ने से पहले मैं, मुझे इतना नहीं आता कि मुझे इतना लिखा है, मतलब एजुकेटेड नहीं हूँ लेकिन फिर भी मैं देखती हूँ थोड़ा क्या है। तो देखा तो उन लोगों को तो 19 जो केरला का था वो एक लड़का था 73 किलोमीटर किया था 19 घंटे में, और जो दिल्ली का था उसने किया था 83 किलोमीटर 19 घंटा में कंप्लीट किया। तो मैंने मतलब 18 घंटे में पूरा 100 किलोमीटर कंप्लीट कर दिया। तो जैसे ही कंप्लीट आज 7 दिन हो गया, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से मैंने फ़ोन किया था कि अभी मेरा नाम आ गया, तो अभी मेडल और सर्टिफिकेट वहाँ से भी मिलेगा। और देखते हैं अभी और नेक्स्ट मतलब टारगेट है, अभी जो भी बोला था कि माउंट एवरेस्ट जाना है, तो किसी भी तरह जाना है, और आप सबका मुझे सपोर्ट चाहिए, हेल्प चाहिए और आशीर्वाद भी चाहिए। अगर आप सबका आशीर्वाद हेल्प सपोर्ट चाहिए तो ये भी मैं कंप्लीट करूँगी, आप लोगों से मैं वादा करती हूँ और खुद से भी वादा करती हूँ। नमस्ते, धन्यवाद। हम